नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल मेडिकल अध्ययन में। दोस्तों, इस वीडियो में हम जानेंगे सर्दी जुकाम खांसी के बारे में। क्या क्या उसकी दवाइयाँ होती हैं और कैसे उसका ट्रीटमेंट करें। दोस्तों, वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए और कमेंट करना ना भूलें। दोस्तों चलिए दोस्तों पढ़ते हैं वीडियो की तरफ। इसके सिम्टम दोस्तों कई प्रकार के होते हैं, जैसे कि दोस्तों बहती नाक, गले में खराश, बंद नाक, सांस लेने में परेशानी, सिर दर्द, हल्का बुखार एंड कफ। मेडिसिन फॉर कफ एंड कोल्ड, एलर्जिक मेडिसिन, एंटीहिस्टामिन, पेन रिलीवर, एक्सपेक्टोरेंट, कॉम्बिनेशन ड्रग, नेजल स्प्रे। एलर्जिक मेडिसिन में देते हैं दोस्तों सेटर्जन, लीवोसेटर्जन। सबसे पहले तो दोस्तों इन्हीं का उपयोग कराते हैं पेशेंट को। इनसे आराम नहीं मिलता है अगर दोस्तों तो कॉम्बिनेशन ड्रग दिलाते हैं। कॉम्बिनेशन ड्रग में आती हैं दोस्तों एंटीहिस्टामिन, जैसे कि दोस्तों चेस्ट एंड कोल्ड, ओकासिट कोल्ड। चेस्ट एंड कोल्ड में दोस्तों सेटर्जन हाइड्रोक्लोराइड, फेनिलेफ्रेन हाइड्रोक्लोराइड एंड पैरासीटामोल। इसके बाद भी एक ऑप्शन होता है दोस्तों मोंटेलोकास सोडियम हाइड्रोक्लोराइड का, मोंटेरेल सी दोस्तों, जैसे कि मोंटेलोकास सोडियम, लीवोसेटर्जन हाइड्रोक्लोराइड। हल्का बुखार के लिए देते हैं दोस्तों पेन रिलीवर, पैरासीटामोल या आइबुप्रोफेन। अब आती हैं दोस्तों एक्सपेक्टोरेंट, आस्ताखांड। इसमें जो मेडिसिन होती है दोस्तों प्रोमैक्जिन हाइड्रोक्लोराइड एंड गुएफेंसिन। इसी में होती हैं दोस्तों एसीकोल। इसमें जो मेडिसिन होती है एम्ब्रोक्सिल, गुएफेंसिन एंड टर्बिटलिन। अब आती है दोस्तों बेनाड्रिल। बेनाड्रिल में जो मेडिसिन होती है अमोनियम क्लोराइड, डाइफेनहाइड्रामाइन, इथेनॉल। कफ ड्रिल में जो मेडिसिन होती है डाइफेनहाइड्रामाइन, हाइड्रोक्लोराइड, अमोनियम क्लोराइड एंड सोडियम सिट्रेट। इसके बाद भी दोस्तों अगर पेशेंट को ज़्यादा दिक्कत होती है, नाक बंद हो रही है, बार बार सांस लेने में परेशानी, तो दोस्तों नेजल स्प्रे भी उपयोग करा सकते हैं, जैसे कि दोस्तों ओट्रिबिन ऑक्सी। इसमें जो मेडिसिन होती है दोस्तों ऑक्सीमेटाजोलिन हाइड्रोक्लोराइड। थैंक यू फॉर वॉचिंग दोस्तों। जय हिंद।